परी परी आज हमारे परी इसका नाम रखा है जस्ट 1-2 मंथ हो चुका है। इसका नाम रखा हूँ परी। इसका मम्मी का नाम था परी न मम्मी का नाम था मिट्टू एंड पप्पी। उसको मम्मी खाई मम्मी तो गए का उड़े। कोई उड़ा उड़ा परी परी उड़ा परी परी